नमस्कार दोस्तों मैं महेस प्रजापति हमारे यूटूब चैनल पर आप सभी लोग का स्वागत है तो दोस्तों यह जो आप बाइक देख रहे हैं हीरो की गलेमर बाइक है और दोस्तों इसमें जो है एलेडी बल्ब लगा हुआ है यहां पर जैसे की देख रहे हैं और से की आप जान रहे हैं कि हम कि डी सी कनेक्शन देते हैं इसको यहां पर तो इस तार में डी सी देते हैं और जो पीला वाला देख रहे हैं यह वरंडी पर सूच में जाता है और जो आप यह तार देख रहे हैं इसी से यहां पर तार जो है यह जो आंट रहता है यह जो तार इसमें पीला वाला जो मैगनेट तरफ चाता है इसमें जोइंट रहता तो इसको काट करके हम क्या करता है कि हटा देते हैं और हटा देते हैं और इसमें जो है कि डीसी लाइन जो आप पीला वाला देख रहे हैं इसमें डीसी लाइन जो है कि हम लोग दे देते हैं यहां से जो जो बलेक ओला तार देख रहे हैं में कि इसी में हम लोग जो है रगाrences लगा दे Hat europa में और इसके बाद जो है कि इस में जो में नहीं आ रहा तो इसके लिए क्या करना है कि अब जो देख रहे हं तो यह तार जो है इससे जो है कि डीसी लाइन जाने लगता है और डीसी लाइन जब जाता है तो यह जो बॉल्ब जो नहीं जलता है तो इसके लिए क्या करना है कि हमें जो आप देख रहे हैं कि यहां जो तार है यहां से जो तार है यही तार जो है तो यहां तक जाता है तो यहां क्या करना कि मीटर यह तार जो है । इस त्वेज इस सिंगल स्वाइब पीश में जोएंट है तो इसको काट लेना है यह दूनों कर लेना है और इसके बाद यह जो इस अब तरब से लाइना आया है पीला वाला जो है .. ऐस सी लाइन holiday को इसमें जोड़ देना है जैसे कि आप देख रहे हैं जॉइंट कर दिया है और इसकेicking बाद गाड़ी को स्टार्ट करना है जैसे कि देख रहे हैं कि स्टार्ट करने के बाद जो है इसमें बल्ब जो है देखें जलना है आपको देखें पीला कलर का जो जलना देख रहे हैं यह बल्ब जो है जलना और इसको देखें हम हटा देते हैं जब इस तार को हटा देते हैं तो जलना बंद हो जाता है और देख जो है नहीं जलता है तो रात में दिक्कत होती है देखने में मीटर तो इसके लिए हमें connection करना है हम इसको connection यहां से दे रहा है जैसे के आप देख रहे हैं कि यह जो line है अंदर की तरफ से जो है यह तार पीला वाल आया वा यह जो कि आप इस स्विच में लगता है यहां जो कनेक्शन आप देख रहे हैं तो यहां 2 सी दे दिया गया है । और इस बॉम्खार दोस्तों हमारा वीडियो जानकारी अच्छ लागे तो लाइक करें, यहीं कुति Deaths też दबाद दें और दोस्तों को एक शेर करना ना भूले